तो हेलो फ्रेंड्स, इस इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका फिर से स्वागत है फ्रेंड्स। तो आज की वीडियो में न्यू स्टोरी है, क्योंकि मैंने एक शॉप खोला है, इलेक्ट्रिक का शॉप, जो मैंने पहले जिससे शुरुआत की थी। तो फिर से मैंने वही शॉप को खोला है। तो मैंने कम्युनिटी टैब पे 2 दिन के बाद मैं अपलोड करने वाला हूँ जो हमारा शॉप है, उसका फोटोज आप जरूर देखना कैसा लग रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके का जो एक टेबल फैन मेरे पास रिपेयर होने के लिए आया है, तो इसका मेन कंडीशन क्या है आप देख लीजिए, उसके बाद इसका रिपेयर करने का फुल प्रोसेस आपको बताऊंगा। तो देखिए, मैं इसको जब भी डायरेक्ट लाइन पे दे रहा हूँ और स्विच को जब भी ऑन कर रहा हूँ तो इस तरीके से घूम रहा है और इस तरीके से ये शोर कर रहा है। तो देख ही पा रहेंगे इसके अंदर से कितना घटिया आवाज निकल रहा है। देखिए, तो फैन तो हमारा चल रहा है, बट इसके अंदर से साउंड की प्रॉब्लम आ रहा है। तो इसको कैसे रिपेयर करेंगे फुल डिटेल्स में आपको बताएंगे। तो ये इसको रिपेयर करना शुरू करते हैं। तो इसका जो ब्लेड है देख सकते हैं, इस ब्लेड को हमें खोलना पड़ेगा। तो ब्लेड को खोल लेते हैं। तो जो ब्लेड था हमने खोल लिया है, और पीछे का जो स्क्रू है उस चारों स्क्रू को हमें खोलना पड़ेगा। तो चारों स्क्रू को मैं खोल लूंगी। तो फ्रेंड्स देखिए, जो चारों स्क्रू था उसको हमने खोल लिया है, और अभी जो पीछे का पैनल है उसको खोलना पड़ेगा। तो मैं धीरे धीरे करके पैनल को बाहर कर दिया हूँ, देखिए। और देखिए वो हमने खोल दिया है। और अभी हमें क्या करना है, सामने वाला जो कवर है उसको भी खोलना है। और फैन जो है ना थोड़ा सा जाम भी है, तो हम चेक करेंगे इसके अंदर क्या दिक्कत है, कौन सी चीज़ इसके अंदर खराब हो गया है। तो सामने पैनल को खोल लेते हैं। तो देख ही सकते हैं हमारा जो सामने का पैनल था वो खुल चुका है, और जो कॉयल है उसको साइड में कर देते हैं। तो देखिए, ये रहा हमारा सामने का पैनल, और दूसरा जो पैनल है वो पीछे का है। तो देख सकते हैं जो रोटर है वो हमने बाहर कर दिया है। और अभी हम चेक करेंगे रोटर को, और जो इसके अंदर बूस्ट लगा हुआ रहता है ना उसको चेक करेंगे इसके अंदर कौन सा खराब है। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं सिंपल सा प्रोसेस में आपको बता दूंगी, वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं करूँगी। तो ये देखिए हमारा जो रोटर है, और रोटर के ऊपर एक रॉड के जैसा लगा हुआ रहता है जो उसको शाफ्ट भी कहा जाता है, और ये रहा हमारा बूस्ट, इसको बूस्ट कहा जाता है। तो देखिए, इसके अंदर साउंड की जो प्रॉब्लम आता है वो दो ही वजह से आता है, एक बूस्ट की वजह से और एक शाफ्ट की वजह से। तो इसके अंदर जो शाफ्ट है ना देख सकते हैं वो कट चुका है। जब भी जो शाफ्ट है ना वो कट जाए तो इस तरीके का साउंड की प्रॉब्लम आता है, और कभी कभी बूस्ट भी ख़राब हो जाए तब भी इस तरीके का साउंड की दिक्कत आता है। और मैं आपको एक चीज़ कहना चाहता हूँ, इसके अंदर पहले हम इसको रोटर को घुसा देंगे, और उसके बाद धीरे धीरे करके हम हिलाएंगे। तो देख सकते हैं जो हमारा शाफ्ट है ना वो बहुत ज़्यादा हिल रहा है। तो इसका मतलब जो हमारा शाफ्ट है ना उसको हम चेंज कर डालेंगे तो हमारा हो जाएगा। तो इसी वजह से हमारा जो साउंड है वो बन रहा था। तो इसके अंदर आप जब भी शाफ्ट को चेंज करें तब दोनों बूस्ट को भी चेंज कर दीजिए, ठीक है। और तो फिलहाल मेरे पास तो बूस्ट नहीं है, तो इसी तरीके का एक शाफ्ट है, तो उसी टाइप का जो रोटर है ना उसके साथ में सेट है। तो उस रोटर को इसके अंदर मैं लगा के दूंगी। तो देखिए, ये रहा हमारा नया रोटर, इसके अंदर वैसा कट नहीं लगा हुआ है। तो इसको लगा के देखेंगे जो साउंड है वो हमारा सही हुआ कि नहीं। तो फिलहाल मेरे पास यही है शाफ्ट, नहीं है नया शाफ्ट, तो मुझे लाना पड़ेगा। इसके लिए मैं इसको लगा के आपको चेक करके दिखाऊंगा। तो इसी तरीके से इसको रिपेयर किया जा सकता है। तो आइए फ्रेंड्स, अब देख सकते हैं बहुत ही आसानी से चल रहा है। तो आइए इसको जल्दी जल्दी करके सेट करते हैं, और उसके बाद आपको देखते साउंड कैसा आ रहा है।
फ्रेंड्स देखिए, इसको हमने अच्छे तरीके से लगा दिया है और ऊपर का जो हमारा जो पंखड़ी था ना, जो ब्लेड भी कहा जाता है, उसको अच्छी तरीके से कस देते और कस देने के बाद जो इसका वायर है ना, जिसके अंदर कैपेसिटर और मेन लाइन कनेक्शन होगा, उसको लगा देते। तो वायरिंग कर देते। वायरिंग करने के बाद इसको टेस्ट करेंगे कैसा लग रहा है। तो देखिए हमारा वायरिंग करना कंप्लीट हो चुका है। तो फ्रेंड्स देखिए, इसको अब डायरेक्ट 220 वोल्ट में दे देते हैं हम। देखिए इसको पहले सीरीज में दे लिए। तो देखिए इसका जो साउंड है वो बहुत ही कम हो चुका है, क्योंकि इसके जो मैंने पुराना शाफ्टर लगाया था ना, वो भी थोड़ा सा कटा हुआ था और इसका शाफ्टर दोनों ही चेंज करना पड़ेगा हमें। तो मैंने चेंज कर दूंगी तो हो जाएगा। तो सिंपल से आपको सिखाने के लिए मैं इस वीडियो को बनाया हूँ। तो देखिए इसको डायरेक्ट 220 वोल्ट पे डायरेक्ट लाइन पे जो स्पीड है उससे भी ज़्यादा स्पीड हो चुका है और जो साउंड है थोड़ा सा कम हो चुका है। और देखिए इसको हिल रहा है, इसकी वजह से ये आवाज़ हो रहा है। तो इसको मैं इस तरीके से पकड़ के रखूँगा ना, तो देखिए जो साउंड है ना बहुत ही कम हो चुका है। तो इस तरीके से इसको रिपेयर कर सकते हैं। इसका जो शाफ्ट और बूस्ट है ना, उसको हम चेंज कर डालेंगे तो हमारा जो फैन है वो पूरा साउंड प्रूफ हो जाएगा, जो साउंड है वो बंद हो जाएगा। तो इस तरीके से टेबल फैन को रिपेयर कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना और चैनल पे सब्सक्राइब, और चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट करना, क्योंकि इस तरीके का न्यू रिपेयर का ट्यूटोरियल वीडियो चैनल पे आपसे डेली आएगा। तो बस प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना।